जबलपुर से ये जानकारी आपको दे रहे हैं, जहां रौद्र रूप में नर्मदा नदी जबलपुर में लगातार मूसलाधार बारिश कहीं न कहीं 3 दिनों से जारी थी और यही वजह है कि जो बरगी बांध का कैचमेंट एरिया है वहाँ पे भी पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश जारी है और बांध के 19 गेटों को खोलकर पानी छोड़ा जा रहा है। नर्मदा तट की स्थिति अगर हम आपको बताएं तो नर्मदा तट में 30 से 35 फुट पानी जलस्तर जो है वो बढ़ चुका है। अगर बात की जाए तो नर्मदा तट पर मौजूद ग्वारी घाट में इस वक्त हम मौजूद हैं और पूरे मंदिर, दुकानें यहाँ सब जलमग्न हो चुके हैं। ये अगर जिस जगह पे हम खड़े हैं यहाँ से बात की जाए तो जो घाट है वो 30 से 40 फीट नीचे है, तो आप समझ सकते हैं कि जल स्तर जो है वो 30 से 40 फीट तक बढ़ चुका है और अभी भी बांध प्रशासन ने अलर्ट जारी किया है। लगातार चूँकि बरगी बांध का जो कैचमेंट एरिया है मंडला, डिंडोरी, नरसिंहपुर, मंडला, डिंडोरी और सिवनी, वहाँ लगातार बारिश जारी है, तो बांध के गेटों की ऊंचाई और बढ़ाई जा सकती है और ऐसे में जल स्तर में और बढ़ोतरी कहीं ना कहीं हो सकती है। और यही वजह है कि पूरा जो अमला है यहाँ पर तैनात, अगर बात की जाए होमगार्ड के जवान, पुलिस और बाकी सारी टीमें जो है वो मुस्तैदी से तैनात हैं। पेट्रोलिंग यहाँ पर की जा रही है। जो नर्मदा तट पर रहने वाले लोग हैं उनको पहले ही अलर्ट कर दिया गया था और तमाम इंतजाम यहाँ पर जिला प्रशासन और पुलिस की टीमों के द्वारा किए गए हैं और कोशिश यही है कि इस जो जलस्तर बढ़ा हुआ है, जलस्तर के चलते जो तट डूबे हैं, जो दुकानें डूबी हैं, वहाँ पर किसी को परेशानी ना जाए, इसीलिए लगातार पेट्रोलिंग जो है वो होमगार्ड की टीम, एसडीआरएफ की टीम जो है वो लगातार कर रही हैं। और अगर बात की जाए तो अभी भी बांध का जल स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। 106% बरगी बांध बढ़ चुका है और यही वजह है कि पिछले 2 दिन में ही 19 गेट खोले गए हैं और इन गेटों की ऊंचाई भी लगातार जल स्तर को देखते हुए बढ़ाई जा रही है और अभी भी बांध प्रशासन ने अलर्ट जारी किया है कि नर्मदा तटों पर जल स्तर में और वृद्धि हो सकती है। कैमरामैन मनीष शर्मा के साथ राजेश कुमार विश्वकर्मा, इंडिया न्यूज़, जबलपुर।